जो है एक होम थिएटर आया है एफ&डी फिंडा का। इसमें क्या प्रॉब्लम आई है, एक तो इसका जो आरसी सॉकेट आपका जो है ये ख़राब हो चुका है। इसमें हम जो आरसी सॉकेट हम चेंज करेंगे। और ये जिसका बैक जो साइड का पावर ऑन ऑफ के बटन है, इसमें आरसी सॉकेट जो है ये मैंने निकाल दिया इस तरीके से। और इसमें और भी देखेंगे क्या क्या प्रॉब्लम है। पहले आरसी सॉकेट चेक करेंगे हम डाल करके। अगर आईसी अगर ख़राब होगी तो आईसी नहीं डालेंगे, है ना। और फिर इसके जो कार्ड वार्ड को देखेंगे, कार्ड चल रहे हैं या नहीं चल रहे। और इसके स्पीकर पे भी और जो ये चूहे ने कुतर रखे खा रखे ख़राब है। और ये देखिए इसमें ये भी हम पिन अप करेंगे, पिन लगाएंगे, किस तरीके से लगाते हैं वो भी आपको बताएंगे। आप ये देख सकते हैं, इसको रिपेयर करेंगे आज कस्टमर का है तो इसको रिपेयर करके चेक करेंगे और चेक करके आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से इसे मैं रिपेयर करता हूँ। मैंने जो है आरसी सॉकेट ये डाल दिया, मैंने डाल दिया यहाँ पर। अभी थोड़ी देर पे आपको जो है ऑन करके दिखाऊंगा वर्किंग में है या नहीं है। अगर आप फाइनली देखेंगे तो ये मैंने ठीक कर दिया। इसमें जो है ये बेस की आईसी है, इसमें से आवाज़ आ रही है और ये स्पीकर की आवाज़ आ रही है। ये स्पीकर की, और ये हमने जो है 3RC जो है ये जो आरसी की सॉकेट डाल दिया है और इसका ये जो रिपेयर कर देंगे। नेक्स्ट वीडियो में दिखाऊंगा किस तरीके से।